तो ये गाइस वैष्णो देवी का आ चुका है पार्ट 2। कोई दिक्कत नहीं, ये मेरी मम्मी है। अभी हम जा रहे हैं पहाड़ पे। अब पहाड़ पे देखिए हमारा जो हमने हेलीकॉप्टर बुक करा था वो हेलीकॉप्टर जो है हमारा बारिश के मौसम की वजह से कैंसिल हो गया है। हाँ, तो हम पैदल जाएंगे। हाँ, तो देखो पहाड़ ऊपर थोड़ा ऐसे घूम दे ना, ऐसे घूम दे तो उधर से दिखाई दे। चलो पर्ची कटवानी पड़ेगी ना उधर, ऐसे बोलो है ना। तो अभी मैं आपको मिलता हूँ पहाड़ पे, है ना। अभी हम जा रहे हैं पहाड़ पे, है ना। मैं आपको मिलता हूँ पहाड़ पे, है ना। फिर मैं व्लॉग बना रहा हूँ, ठीक है गाइस। अभी आप छोड़ के मत जाना कहीं पे। ऑटो में जा रहे हैं। तो गाइस अभी हम बाढ़ गंगा तक आपको एक बात बताएंगे। बाढ़ गंगा तक ऑटो में जा रहे हैं। ऑटो में ऑटो बुक हो रहा है हमारा। वो देखो वो देखो वो देखो देखो वो देखो खड़ा हुए हैं ऑटो, है ना। 2 फैमिली जा रही है। एक तो हम पापा के फ्रेंड है और वो मेरे चाचू, है ना। तो सब लोग मिलकर और तो हम सब लोग बोलो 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 तो बोलो जय माता दी। अब आगे के व्लॉग में मिलते हैं। बाय बाय बाय। और गाइस अभी बिल्कुल भी छोड़ के मत जाना, अभी बहुत सारा व्लॉग बचा हुआ है। तो गाइस अभी हम आपको मिलते हैं पहाड़ की चढ़ाई पे। मैं ये वाला व्लॉग डाल रहा हूँ। हाँ 2 मिनट 2 सेकंड में अभी आया। सो अभी बाद में मैं आपको पहाड़ की चढ़ाई पे मिलता हूँ, है ना। तो पहाड़ की चढ़ाई पे मैं मिल रहा हूँ। बाय।